अगर आपकी बाइक के अगले स्पॉकेट में से या चेन में से कट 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 की आवाज़ अगर आती है तो हम बताएंगे उसका सॉल्यूशन जो आप खुद कर सकते हैं। सबसे पहले हाफ चेन कर खोल रहे हैं हम। ये स्पॉकेट देख रहे हैं आप, इसको कुछ भी नहीं करना है हमको, दोनों बोल्ट खोल के और ऐसे पलटा देना है। इसको बस आसानी से बाहर निकाल कर ये लॉक को हटा देना है। इसके बाद इस पॉकेट को ध्यान से देखिएगा, ऐसा है ना, इसको ऐसे पलटा देना है। और इसके अलावा एक और भी इसमें मिस्टेक होती है, जो ये लॉक टूटा हुआ है इसका, देख सकते हैं आप, चेन लॉक टूटा हुआ भी निकला इसमें से। ये इसकी कड़ी है और ये टूट चुका था, इसलिए इसमें से कट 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 की आवाज़ आ रही थी। बाइक से संबंधित अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।